हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। अगर स्टार्टिंग में बच्चे की हार्ट बीट नहीं आती है, मतलब आपने पहला स्कैन करवाया और बच्चे की हार्ट बीट नहीं आई, तो आपको क्या करना है उस टाइम पे कि बच्चे की हार्ट बीट जल्दी से जल्दी आ जाए। और जब आप नेक्स्ट अल्ट्रासाउंड की तरफ जाओ तो आपके बच्चे की हार्ट बीट आ चुकी हो। तो ये जो 2 हफ्ते होते हैं ना, क्योंकि डॉक्टर आपको एडवाइस करता है कि आफ्टर 2 वीक्स के बाद ही आपको अल्ट्रासाउंड करवाना है। ये जो 2 हफ्ते होते हैं, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इसमें आपको अपने दिनचर्या के साथ साथ में अपनी एक्टिविटीज़ का भी ध्यान रखना है। हार्ट बीट जब आती है तो आपको सबसे पहले तो मैं ये समझाना चाहूँगी कि जो शुरुआती दिन होते हैं, जैसे कि अगर आपने 5वें हफ्ते में अल्ट्रासाउंड करवाया है या फिर 6वें हफ्ते में भी करवाया है, तो स्टार्टिंग के डेज़ में जो फिटल पोल होता है, ये यॉर्क सैक होता है, वो कम्प्लीटली कभी कभी तो बन जाता है। क्योंकि आपकी बॉडी डिफरेंट है, आपका बेबी भी डिफरेंट है। डिफरेंट इन द सेंस कि हर एक इंसान अलग होता है, इसीलिए नहीं कि वो स्पेशल हैं। इस सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कि हर एक इंसान अलग होता है, हर एक इंसान की एक्टिविटीज़ अलग होती हैं, ग्रोथ अलग होती है। इसी को देखते हुए जब 5वें हफ्ते या 6 हफ्ते में अगर आपके बच्चे की हार्ट बीट नहीं आई है, तो घबराने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देखोगे, कमेंट्स भरे पड़े हैं और मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है। तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप देखोगे, मेरा बच्चा 3 साल का हो चुका है और बिल्कुल हेल्दी है, उसमें कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब तक जो भी मैंने ऐसे केसेस देखे हैं, उनमें 90% लोगों के साथ में ऐसा हुआ है कि बच्चे की हार्ट बीट आ चुकी है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो काम डाउन रहना है। काम डाउन इन द सेंस कि स्ट्रेस नहीं लेना है। जब आप ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेस लोगे तो ये आपके लिए, जो आपके बेबी है, उसके ऊपर इफ़ेक्ट डालता है और ये नेगेटिव इफ़ेक्ट आपके लिए भी लाभदायक नहीं होगा, ये नुकसानदेह ही होगा, ये आपको भी पता है। तो आपको क्या करना है ना, काम रहना है, बिल्कुल भी कोई टेंशन नहीं लेनी है, स्ट्रेस नहीं लेना है और ऐसे ही अपनी लाइफस्टाइल रखनी है जैसे कि आप प्रेग्नेंट हो। सोचिए, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप अगर स्ट्रेस ले रही हैं तो ये आपके लिए कितना हार्मफुल है। दूसरी चीज़, आपके बच्चे को भी इससे नुकसान हो सकता है। आशा करती हूँ ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही होगी। यूज़फुल रही है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।